दर विधानसभा चूंटी नु आती परिणाम समग्र राज्य जनता नजर है जनरल इलेक्शन ऑब्जर्वर हिरालाल पटेल सर अपनी है सर सबसे पहले तो न्यूज कैपिटल में आपका स्वागत है कल की कैसी तैयारी आपकी कल की तैयारी पूरी है मैंने स्वयं जाकर के जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जहां मतगणना होगा जाकर के सारी व्यवस्थाओं को देख लिया है और हमारे चौदह टेबल पे जो मतगणना होगी सारे अच्छी तरह से उनकी जो काउंटिंग के जो हमारे अधिकारी हैं कर्मचारी हैं और सिक्योरिटी है सारी व्यवस्थाएं चाक चौबंद कर ली गई हैं बूथ कैप्चरिंग की भी घटना सामने आई थी फिर मतदान भी हुआ पूरी घटना क्या थी और आपके पास क्या रजवत आई थी देखिये ऐसा है कि चुनाव बहुत अच्छा और साकुशल संपन्न हुआ कहीं किसी कोई इस तरह की शिकायत प्राप्त नहीं हुई क्योंकि अगर कोई बात होती तो शिकायत प्राप्त होती लेकिन दो बूथ पर हमारे प्रिजाइडिंग अफसर जो होते हैं उन लोगों ने दो घटनाओं का जिक्र किया था जिसका संज्ञान लेते हुए और जो हमारा नियम है गाइडलाइन है उसके तहत रिपोल की संतुति की गई और इलेक्शन कमीशन ने उसको अलाउ किया और कल वो भी बहुत बढ़िया शांतपूर्ण माहौल में संपन्न हुआ और उसको सील कर दिया गया है आपकी ओर से सभी कर्मचारियों को क्या कल के लिए सूचना दी गई है क्योंकि ये बैठक है जो जंग जो हो रहे हैं भाजपा हो आम आदमी हो या कांग्रेस सभी के समर्थक भी वहां पे आएंगे लॉ एंड ऑर्डर से लेके सभी कर्मचारी तक नहीं देखिए ये हर चुनाव में समर्थक हर पार्टी के आते हैं आपका जो कहना है कि बाई इलेक्शन है तो उसकी भी पूरी व्यवस्था की गई है और सभी लोग समझदार हैं और यहाँ के लोग शांत प्रिय लोग हैं तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है प्लानिंग किया गया है पूरा मतगणना तरीका कितने बजे तक रिजल्ट आने की संभावना है आपके मुताबिक देखिए मतगणना तो एक ऐसी प्रक्रिया है कि इस पर एग्जैक्टली टाइम बताना बड़ा मुश्किल है लेकिन लगता है कि बारह बजे के बाद हमें बारह बजे के बाद जल्दी ही रिजल्ट मिल जाएगा फाइनल જનરલ ઇલેક્શન ઓબ્ઝર્વર હીરાલાલ પટેલ સર જેમને ન્યૂઝ કેપિટલ સમક્ષ જણાવ્યું વાગ્યે એટલે કે કાલે કોના તે રહેશે આમ આદમી પાર્ટી હોય કોંગ્રેસ હોય કે ભારતીય જનતા પાર્ટી સૌની નજર ગુજરાતમાં વિસાવદર વિધાનસભા બેઠક પર છે ત્યારે જોવું એ રહેશે કે રસાકસી ભર્યા આ જંગમાં બાજી કાલે કોણ મારશે કેમરાપર્સન અભય ત્રિવેદી સાથે ઋષિ દવે ન્યૂઝ કેપિટલ જૂના